तो हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपके लिए बताता हूँ एक बेस्ट कप सिरप के बारे में, जो कि है मैकबरी एलएस। और इसको मैक्लोड्स फार्मास्यूटिकल लिमिटेड बनाती है। इसका जो कंपोजिशन होता है वो लीबू सल्बूटामोल सल्फेट 1 mg होता है, एम्ब्रोक्सल 30 mg होता है, गुआफेंसिन 50 mg होता है और ये शुगर फ्री होता है। और इसका मार्केटिंग प्राइस लगभग 115 रुपये है।